यार मन ना कर रहा, बहुत देर है गई काम करते करते। अब महेश चाचा को फ़ोन मिलाऊं, कुछ प्रोग्राम करते हैं, कुछ पार्टी फार्टी करेंगे, पौवा पौवा मांगेंगे। अरे यार ये फोन भी आ रहा, अभी बज रहा। हेलो। हाँ हाँ, राम राम चाचा, कहाँ पर हो? आया, पार्टी फार्टी करेंगे। प्रोग्राम? कौन सा प्रोग्राम भाई? अभी तो तेरे छोरा हुआ हो यार, अब कौन सा प्रोग्राम कर रहा है? ये मौसम सही है आज। अच्छा अच्छा अच्छा, मौसम सही है, मौसम का प्रोग्राम। तो हाँ ठीक है, तो ठीक है, ठीक है, आ जाए। पालकंते मंगा लूंगा यार। हाँ, पालकंते मंगा लूंगा मैं, नमकीन और वो। तू चिंता मत कर, आ जाए ही। हाँ जल्दी पहुंच जा, जब ऐसी बात है तो। हाँ मैं निपटा लूँगा, ट्यूबवेल में थोड़ी दिक्कत सी आ रही है। आ जा, ठीक है ठीक है ठीक है, आ जा, ठीक है। आज यहीं होएगी दावत, मज़ेदार। चलो। अरे उठाओ। हेलो। हाँ पापा। हाँ हेलो, कहाँ पे हो दोनों? हम तो घर जाएंगे अब। बोलो। अब बेटा जरा 2 मिनट को आ जा यार, काम है कुछ। कुछ ना है, दादरी तक जाना हो तो यार गाड़ी लेके आइयो। हाँ कुछ ना यार, एक वो मंगाना पौवा। अच्छा। हाँ अब मम्मी मत बताइयो अपनी है। आ जाओ बेटा, दोनों आ जाओ फटाफट, आ जाओ बेटा, थोड़ा सा जल्दी आ जाओ। हाँ तो अभी आ रहे हैं, तो ये तो बता दो कहाँ पर। यही हूँ, खेत पे, ट्यूबवेल वाले पे हूँ। अच्छा, टोल वाले खेत पर हो? ठीक है, तो आ रहे हैं। आ जाओ। सही है। चलो भाई चलो यार, टोल वाले खेत पे पहले घर चलो, फिर चलेंगे टोल वाले खेत पे। चाचा सो गए क्या? है कौन है? अरे आगो, बैठ यार, तेरा तो यार शाम कर दी अभी तक। मैं कितनी देर तक इंतजार कर रहा हूँ यार, ठेको भी बंद है जाएगा। ला पैसा निकाल ले। पैसा मेरे पे कहाँ, 10-20 होंगे यार, कचू तो दे दे। कचू मुँह पे, कचू तो पे, ऐसे ही मिला के कर 20 लेंगे। रुपया पड़े, ले लो। लाते यार, कचू तो दे। लो। 20 की तो नमकीन ही आएगी यार। तो और तो पड़ेगा। चल बाल करने बुला रहा हूँ, बाल खा रहा है अभी, अभी और मंगा रहा हूँ। अरे चूतिया की भैंस कहाँ रह गए? आओ जल्दी। यही पे ट्यूबवेल वाले खेत पे बैठा हूँ, आ जा। आ रहे आ रहे आ रहे, चिंता मत कर, है को काम, है को काम। अरे चाचा तो है, बालक तो भी आए ना अभी। आ जाएंगे, मैं रोज आ रहा होगा, कभी पीन आए थे ना। अरे बहुत टाइम हो गया। का टाइम है अभी? ज्यादा टाइम थोड़ी हुआ, आ ही रहे होंगे। 2 घंटे हो गए। 2 बार तो फोन कर दो, आ रहे होंगे काम पे। घर पे गए हो कहीं काम पे? पहले घर पे है के आएंगे, जब आ जाएंगे। है जाएगा, चिंता मत करे। एक बार और करके देख लो फोन। चलो कर लेंगे, देख लें, थोड़ी देर देख लें, कोई बात ना, आ रहे देख होंगे, ले थोड़ी देर और। आ रहे होंगे। ले यार आ गए, देख ले, परेशान है रहो वैसे ही, खामे खा। हाँ तो गए चाचा। हाँ पापा, क्या हुआ? क्या हुआ, क्या यार? परेशान हो रहे हो? हाँ परेशान क्या यार, एक काम कर। हाँ कर लेंगे, बताओ।
ले एक बढ़िया ब्रांडेड पौवा लेके आ, ठीक है? ठीक है ले भाई यार, हम दोनों पार्टी करेंगे यहाँ। ठीक है। और थोड़ा जल्दी आइयो। हाँ जा जल्दी, नमकीन लेके आइयो बढ़िया चटपटी सी। दादरी तय लानी है ना? हाँ दादरी से ही ले आओ, वाई वाले ठेके थे। ठीक है ठीक है, जल्दी आइयो। हाँ। जाओ कुत्ता की तरह जाइए और बिल्ली की तरह आइयो। चकना वकना लाना है? और जावे ना जा रहा तू यहाँ से। कुत्ता की तरह जाना, बिल्ली की तरह आना जल्दी। पता ना कहाँ चले गए हैं, मेरी दवाई ले आते जाने कहाँ आड़त फिर रहे हैं। पता ही ना बाल करने के लिए कहाँ आड़त फिर रहे हैं। हाँ मम्मी, क्या हाल चाल है? तुम्हें दिख रहा ना है मेरी तबीयत कितनी खराब है रही है, खांसी से परेशान हूँ हैं। तुम्हें तो अपने बाप की पतो रहते हैं, नू ना दवाई ला के दे दे। अपने बाप की दवाई होती तो तुम एक देर में ला के दे देते। मम्मी तुम्हें पीने तो मंगा दो दारू, दोनों ले आएंगे हम। तो अपने बाप की चिंता रहते हैं, माँ की कहाँ पतो है कि माँ को खांसी उठ रही है हैं? मेरी दवाई ला के दे दे। हाँ मम्मी ला देंगे, पैसे तो दो। हाँ ले पैसा पकड़, मेरी नंबर दवाई वन ला के लाएंगे, दे नंबर दे। वन दवाई। हाँ हाँ ले भाई आ तो गए। आ जाओ जल्दी आ जाओ भाई। हाँ तो गए। हाँ आ जाओ। लाया भाई। पौवा ले पौवा। ला। अरे कौन सा ब्रांड लाया भाई तू? पापा बढ़िया वाला ब्रांड है। बढ़िया है। हाँ एक नंबर ब्रांड है यो। अच्छा चल ठीक है, हमें तो पढ़ना आवे ना है भाई। हाँ दोनों जन पढ़े हैं, कौन से हाँ पढ़ने बस थोड़ा मजा आ जाना चाहिए बस। हाँ मूड घूम जाना चाहिए। हाँ बस मजा आ जाएगा। चलो ठीक है, जाओ बेटा, है को काम तुम्हारा। जाओ चलो तुम यहाँ से। नमकीन को तो पैसे दे देते हैं। अच्छा यहाँ से तुम अभी नमकीन को पैसा यहाँ वैसे ही जो है नमकीन को वो ना है, और यहाँ इनको और देते हो। बताओ यहाँ कुछ चंदा जो यहाँ गाँव बस है ना, पैसे इकट्ठे करके तो कैसे यार हमने वो करे हैं। चलो भाई। हाँ चलो चल रहे हैं। भाई यार एक बात बताइयो। हाँ यार हम इधर दादरी जनकोर घूम रहे हैं इनके कुत्ता की तरह हैं, इन्होंने यार नमकीन को भी पैसे ना दे। हाँ यार क्या तो तू सही रहो है। हैं मगर यार तुम चिंता मत करो, उनको घर जाके मैं मम्मी से कहूँगा इनको भांडा फुड़वाऊंगा। देखो हाँ चलो तुम, इनको भांडा तो मैं फुड़वाऊंगा। चलो लो तुम्हारी खांसी की दवाई है, ले लो। खांसी की दवाई है जे? हाँ अच्छा हाँ, पी लेना बाद में। ठीक है पी लूंगी। बालक दवाई तो बढ़िया सी लाए, कछु कड़वी सी है। कड़वी कछु ज्यादा है। आज तो मारेगी मेरी जान ओट तेरे घूंघट की। राम राम, आओ बैठो। कैसे आई मैं बाजार चल रही, मैं सूट लेके जा रही। हाँ हाँ बाजार। हाँ बैठे जाओ।
जिसका रख लो तुमने बजाने। अरे खांसी सी है गई, बाल करने पे दवाई मंगाई है। जो दवा ना है जो दारू है। अरे बाल करने तो यही ला के दी है। अच्छा जी दवा सही है तुम्हें खांसी? हाँ आराम से तो हटवा का छू। अच्छा हाँ। ये दारू है दीदी? दारू है हाँ। मुँह तो पता ना, बाल करने पे ही मंगाई है। अरे दीदी चलो सही है, दवा दारू दवा के काम आ जाते है ना। जी खांसी तो बंद है ही गई। हाँ खांसी तो बंद है गई। अच्छा देखो मूड से घूम रहा हुआ है। चलो खांसी तो बंद है ही गई। हाँ वो तो बंद है गई। चलो ठीक है तो हाँ। तो चलो मैं सूट ले वाला बाजार चलना है। चली चलियो। फोन मिला के देख रही हूँ अभी उनका बुड्ढे पे। और तुम्हें पसंद आया तो तुम ले आइए कपड़े देंगे ना। हाँ तो देख रही हो फोन बुड्ढे से। कर ले फोन जल्दी। चाचा हाँ आज जाम नशा से ना रो। हाँ यार मुँह कछु गड़बड़ सी लग रही है हमें। 3 पैक पी ले यार, कुछ पता ही ना चल रहा। हाँ यार मुँह ऐसे लगी सारी है कछु। मुँह तो एक खांसी की सी दवाई लग रही है पता ना बदल तो ना दी यार। 3 पैक पी रहे और बढ़िया ब्रांड आवे यार। और वहाँ में 1 पैक में जो है खोपड़ी ऐसी है जाए बढ़िया। और जहाँ से तो कुछ ना है रो। कुछ भी ना है रो, ऐसा तो ना है अलग कहीं बाकी जगह खांसी की दवाई ले आए हूँ, कोई उल्टा सीधा कुछ कर लाए हूँ। हाँ बदल की वही दवाई। हाँ यार मुझे ऐसे ही लग रही है, कुछ गड़बड़ सी लग रही है। हमें वो मजा भी ना है वो वाला। हाँ ऐसा तो ना सीधे बजा तो खांसी। हाँ यार कछु पता ही ना पड़ रहा। अब ये भी तो बात है यार, हम तुम दोनों पढ़े लिखे भी तो ना है हाँ जो बालगन को बता देते। यार ऐसा करेंगे आगे से पर्ची लिखवा लेंगे। हाँ हाँ अब पर्ची देख लेंगे। हाँ पर्ची दे देगा अब। हाँ क्या कुछ है ही ना रहो। हाँ कि ये वाली दारू लानी है हाँ। बच्चों को और कैसे लिखवा लेंगे, पढ़े लिखे आदमी को लिखवा लेंगे लिखवा लिया है ना। और फिर जो है वो करे करेंगे आगे। ये तो बेकार है। हाँ यार तो कुछ है ही ना रहो। कछु है ही ना रहो यार, मजा ही ना आ रहा कछु। यार तो पैसा बेकार गए। अरे रुक जा यार, फोन आ रहा है यार। उठाइए ना, हेलो उठाइए ना। हाँ क्या कह रही है? ने छोरा के हाथ पैसा भेज दो, मैं सूट लेवे जा रही हूँ। क्या वैसे ही मूड खराब है रो यार। कौन से सूट को पैसा दे दूं? मुंह पर आए पैसे वैसा बाद में आ जाएगा सूट बूट। हाँ परेशान कर रही है वैसे ही, जो दिमाग खराब है रो यार। अरे ये बुड्ढो तो अकड़ा रहा हुआ है। कोई बात नहीं आ रही हूँ। सूट को पैसा दे दो, क्या डाला वैसे ही दिमाग खराब है रो। यार तो वैसे मूड खराब होता है। हाँ तो क्या करे राको? मारो बैग। चलो मान ले। हाँ तो हो सो हो। अरे सुनीता कहाँ हो ये छोरा? आया आया। हाँ ये बुड्ढो कहाँ है? वो जो टूल वाले खेत पे है, फिर है वहाँ पे। अच्छा अच्छा बुड्ढे के झोरे मोल लेके चल। हाँ चलो चलो बाइक से चल रहा है। हाँ जल्दी आ। टूल वाले खेत पे है, देखो चलो आ जाओ। no, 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 no. कछु मजा सा आना रहा भैया हमें। हाँ यहाँ कुछ मजा ना आ रहा। अब ना वो तो कछु और ही लग रहा है, ये वो दारू लगी ना रही बढ़िया वाली। हाँ बात सही कह रहे हो चाचा। अपने बिना कछु ना है, अपने बिना सपना भैया। बेकार है। दोनों जाते लेके आते वाते, बढ़िया दारू आती तो। अब मजा आ जाता। अरे यार ये कौन आ रहा चलता भैया? अरे बालक, अरे बुढ़िया का आ रही है हमारी यार। पता ना। हाँ मम्मी आओ वो वाले। अरे बुड्ढो है कहाँ? मेरे पैसा सूट को ना दे बे, सूट को पैसा ना दे तो मेरे बता तुझे बुड्ढे मैं देखूंगी। पहले बुड्ढो जाए तो आज मैं देखूंगी। बता जल्दी बता तू, जल्दी बता
बैठो बैठो जा पी रहा हुआ है मैं सूट के पैसा ना देवे है सूट की कही तो सूट के झट मने कर दई। ए कुछ ना हो यार, ये थोड़े मौसम अच्छा सा है तो ये पार्टी दे रहो आज। इनने पार्टी दी आज, गौरव ने कह रहा पार्टी आज, मौसम बहुत बढ़िया है रो ना, ये हमारे पार्टी आज हमारी। अच्छा पार्टी तो मैं नहीं दी आज, इन्हें थोड़ी दी है। पर तो क्या लेना, हम कुछ भी करें तो रोज ही सूट चाहिए यार, हैं? सूट दे दो आइए सूट वाली है। हाँ मम्मी इनकी ना सर्विस कर दो किसी दिन, मैं सही कह रहा हूँ। मेरे दिमाग की पेन हट गई है तो अब हाल इनकी कर रही हूँ। रोके जा बैक बैक सब बिगाड़ दो इनके। मैं करूँगी यार वो तो लगाए बुढ़िया पागल है ठीक है, नशा में हैं? यार ये तो यार लड़बे कोई आई है बिल्कुल, निकल ले तू यहाँ से चल। करने कुछ तो निकले अच्छी बात गए हम भूल, गलती ऊपर वाले की एंटीक मुझे बनाया, मैं पैदा करने से पहले क्या तूने खाया। भाई वीडियो अच्छी लगी हो ना तो इसे ज्यादा से ज्यादा देखना और शेयर करना, ठीक है? लाइक करना और लाइक तो करना ही करना, ठीक है? और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। आपके लिए देखो हम यहाँ ठंड में बैठ के थोड़ा जो है बना रहे हैं भाई, तो थोड़ा मेहनत बहुत लगी है, लगे पड़े हैं सवेरे से, तो थोड़ा हमारी सपोर्ट करना, ठीक है? चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। इस वीडियो को और कमेंट में बताना कैसी लगी।